ये हम भरतपुर जंक्शन रेलवे स्टेशन पे आई हुई है। हमारी आज की यात्रा ट्रेन नंबर 1966 उदयपुर सिटी से खजुराहो ट्रेन से होगी और हमारी यात्रा भरतपुर से ग्वालियर जंक्शन तक की होगी। और इसमें हम आपको उदयपुर से खजुराहो तक का कितना किराया और कौन कौन से स्टेशन आएंगे ये सब आपको डिटेल बताएंगे। ये आप देख रहे भरतपुर जंक्शन रेलवे स्टेशन, जहाँ पे हम ट्रेन नंबर 1966 उदयपुर सिटी टू खजुराहो ट्रेन से ग्वालियर तक की यात्रा करेंगे। आगे हम आपको टिकट चार्जेस और गाड़ी किस टाइम आती है, किस टाइम उदयपुर से चलती है, इसकी सारी जानकारी देंगे। उदयपुर से खजुराहो तक का इसका डिस्टेंस है और किराया है इसका स्लीपर का 510 रुपये, AC थर्ड का 1370 रुपये, AC सेकंड का 1970 रुपये और AC फर्स्ट का 3330 रुपये, इकोनॉमिक क्लास का है 1270 रुपये और ग्वालियर से भरतपुर का किराया है स्लीपर का 145 रुपये, थर्ड AC का 505 रुपये, इकोनॉमिक का 505 रुपये, सेकंड का 710, फर्स्ट क्लास AC का 1175 रुपये।
जैसे कासगंज, सोरो, आगरा, मथुरा, भरतपुर, जयपुर, बीकानेर के लिए गाड़ी बदली जा सकती है। अजनेरा जंक्शन का शॉर्ट नेम है AH, यूपी के अंतर्गत आता है और ये नॉर्थन रेलवे के अंतर्गत आता है। आगरा जोन लगता है और 79 गाड़ियों का हाल्ट है। एक एक गाड़ी यहाँ से ओरिजिनेट होती है। इसका डिस्टेंस है पुर से 30 किलोमीटर की दूरी पे हम आ गए हैं। नेक्स्ट स्टेशन अब आगरा कैंट आएगा। यह देख लीजिए, आपको हनुमान जी की सेना यहाँ पे आक्रमण रूप करी हुई है। स्टेशन पे तांडव मचा रखा है। कितने सारे बांदरों की सेना स्टेशन पे खलबली मचा रही है। झोला झोला तीन पे आएगा, 3 नंबर पे इस साइड में। ट्रेन नंबर 1966 आगरा कैंट 10:20 पे
पहुंचने का टाइम है। और आगरा कैंट, आगरा का शॉर्ट नेम है AGC, उत्तर प्रदेश के अंतर्गत आता है। और 21 लाइन है, 6 प्लेटफॉर्म है, नॉर्दर्न रेलवे के अंतर्गत आता है, आगरा जोन के अंतर्गत आता है। आगरा में 168 ट्रेनों का हॉल्ट है, 14 ट्रेन ओरिजिनेट होती है, 14 ट्रेन आपका टर्मिनेट होती है। और पार्किंग अवेलेबल है। इसको एक्सकेवेटर 167 मीटर एबोव पे है। आगरा कैंट जो कि ताजमहल के लिए प्रसिद्ध है, ताजमहल देखने वाले यहाँ उतर सकते हैं। आगरा होशियारपुर। आगरा छावनी होशियारपुर। गरम नाश्ता चलो जी भैया जी, आलू पराठे, पूरी छोले, इडली सांभर, पोहा है। हेलो उतरोगे क्या? बिल्कुल। अच्छा,
रहा मूंगफली का है। हाँ यार अरे इधर आया है, पीछे आया प्लेटफॉर्म। चल यार तू रतलाम संपर्क क्रांति।
कैसे बन रहा है? मेरे को आती है जो यही बड़ोई रोड में भगवान ने बुलाया तुम्हें? वहीं जाऊंगा बहन नाम 3 भाई 4 तुम्हारे कौन सा वो होता है? जाट वाला तुम्हारे को दिया